नमस्कार दोस्तों, मैं राम भाई आप सभी का अरबी मटका राजधानी नाइट में दिल से स्वागत करता हूं। तो मैं हमेशा की तरह आज भी एक ज़बरदस्त खतरनाक ट्रिक लेकर आया हूं और साथ में सिंगल ओपन क्लोज ट्रिक भी बताऊंगा। तो चैनल पर बने रहिए और प्लीज़ करके वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर दोस्तों मंगलवार के दिन में 3-2 की कॉमन जोड़ी बनी है, ये फर्स्ट टच में, और ये जोड़ी 24/5/2016 को बनती है। तो ये 3 वीक नीचे यहाँ पर दोस्तों 7-8 बनकर रिटर्न होता है। तब 7-8 के ऊपर यहाँ पर दोस्तों 6-2 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी दोस्तों इसी वीक यह बुधवार के दिन में 2-1 बनता है और यही जोड़ी फिर से 1 वीक नीचे यहाँ पर 2-1 बनकर रिटर्न होता है। तो सेकंड टच में देखिए, यहाँ पर दोस्तों 7-3 की ये कॉमन जोड़ी रिटर्न होता है और ये जोड़ी भी यहाँ पर 3 वीक नीचे सोमवार के दिन में 3-7 बनकर रिटर्न होता है। और ये जैसे ही रिटर्न होता है तो उसके 1 वीक ऊपर यहाँ पर सोमवार के दिन की जोड़ी ये 9-1 की, ये जोड़ी भी दोस्तों यहाँ पर रिटर्न होता है बुधवार के दिन में 4-1 बनकर, और यही जोड़ी फिर से 1 वीक नीचे यहाँ पर 9-1 बनकर भी रिटर्न होता है। दोस्तों मैं यहाँ पर जो मेन जोड़ियाँ है वही बताऊंगा, बाकी की आप अपने चार्ट में देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ये 7-8 की जोड़ी जैसे ही रिटर्न होता है तो अगले दिन यहाँ पर 9-5 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी 3 वीक नीचे यहाँ पर शुक्रवार के दिन में 0-9 बनकर रिटर्न होता है और ये जैसे ही रिटर्न होता है तो उसके ऊपर यहाँ पर दोस्तों 9-7 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी 8 वीक नीचे यहाँ पर बुधवार के दिन में 2-4 बनता है और यही जोड़ी 1 वीक नीचे फिर से यहाँ पर 7-9 बनकर भी रिटर्न होता है। तो सेकंड टच में देखिए, ये 3-7 जोड़ी के अगले दिन यहाँ पर 0-2 की जोड़ी बनती है। तो ये भी 3 वीक नीचे यहाँ पर 2-0 बनकर रिटर्न होता है। तब उसके 1 वीक ऊपर यहाँ पर 5-3 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी भी 8 वीक नीचे यहाँ पर 3-0 बनता है और यही जोड़ी 1 वीक नीचे फिर से 3-0 बनकर रिटर्न होता है। अब दोस्तों ये 2-4 की जोड़ी यहाँ पर जैसे ही रिटर्न होता है तो उसके 1 वीक ऊपर यहाँ पर गुरुवार की जोड़ी 6-2 की, ये जोड़ी शुक्रवार के दिन में रिटर्न होता है 6-2 का 6-2 बनकर। तो यहाँ सेकंड टच में भी 3-0 की जोड़ी जैसे ही रिटर्न होता है तो ऊपर यहाँ पर 8-7 की जोड़ी, ये भी शुक्रवार के दिन में 2-8 बनकर रिटर्न होता है। तब ये 6-2 जोड़ी के ऊपर यहाँ पर 5-4 की जोड़ी बनती है। तो ये 5-4 की जोड़ी दोस्तों ये उसी के पहले दिन से रिटर्न होता है 5-9 का 5-4, और 5-9 की जोड़ी ये यहाँ सोमवार के दिन में 5-9 है। तो ये 5-9 का 5-9 और 5-9 का 5-4 बनकर रिटर्न होता है। तो यहाँ सेकंड टच में भी देखिए, यहाँ सोमवार के दिन में 7-4 की जोड़ी है। तो ये जोड़ी भी यहाँ पर बुधवार के दिन में 4-7 बनता है। फिर यही जोड़ी अगले दिन यहाँ पर भी रिटर्न होता है 2-4 बनकर। अब इसके बाद दोस्तों ये 2-4 की जोड़ी जैसे ही यहाँ पर रिटर्न होता है तो इसके पहले दिन यहाँ पर 3-6 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी 5 वीक ऊपर से रिटर्न होता है 8-1 का, लेकिन ये भी जोड़ी ऊपर से रिटर्न होता है 6-3 का 8-1 और 8-1 का 3-6 बनकर। तो यहाँ पर भी देखिए 4-2 की जोड़ी है। तो ये जोड़ी भी 2-9 बनकर यहाँ पर रिटर्न होता है और 2-9 की ही जोड़ी यहाँ पर फिर से मंगलवार के दिन में भी 5 वीक नीचे रिटर्न होता है। तब ये 8-1 के वीक या सोमवार के दिन में 0-9 की जोड़ी बनी है। तो ये जोड़ी 8 वीक नीचे यहाँ पर 4-5 बनकर रिटर्न होता है। तब उसके 1 वीक ऊपर यहाँ पर दोस्तों 4-3 की जोड़ी बनती है। तो ये जोड़ी 12 वीक ऊपर यहाँ पर दोस्तों 9-8 की जोड़ी है। तो ये 9-8 की जोड़ी यहाँ पर दोस्तों 4-3 बनकर रिटर्न होता है और ये जैसे ही रिटर्न होता है तो 1 वीक नीचे यहाँ पर 6-0 की जोड़ी बनी है। तो ये 4 वीक ऊपर यहाँ पर 1-0 की जोड़ी है, एक टोटल की। तो ये जोड़ी यहाँ पर रिटर्न होता है। तो सेकंड टच में भी दोस्तों देखिए, ये दोनों के वीक में यहाँ पर सोमवार के दिन में भी 5-4 की ये कॉमन जोड़ी बनी है। तो 5-4 की ये कॉमन जोड़ी यहाँ पर रिटर्न होता है 0-9 बनकर। जैसे यहाँ 0-9 है तो 4-5 बना, यहाँ पर 5-4 है तो 0-9 बना, ठीक है। तो ये जैसे ही रिटर्न होता है तो उसके 1 वीक ऊपर यहाँ पर दोस्तों शुक्रवार के दिन में 2-2 की जोड़ी बनी है। तो ये जोड़ी भी दोस्तों 12 वीक ऊपर से रिटर्न होता है।
2 7 का यहाँ पर डबल 2 बनकर, तब इसके नीचे में यहाँ पर भी 4 वीक ऊपर की जोड़ी, ये 3 8 की एक टोटल की, यही जोड़ी यहाँ पर रिटर्न होना चाहिए। ठीक है, लेकिन मैं दोस्तों इसके लिए ज़बरदस्त ओपन और क्लोज ट्रिक बताऊंगा, और एक ट्रिक और है जिससे टोटल बन रहा है इसी का ही, तो वो भी मैं दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों इस वीक में हमारा यहाँ पर सोमवार के दिन में ओटीसी में 7 क्लोज पास है, फिर ये 4 ओपन पास है, ये 1 ओपन पास है, और कल दोस्तों हमारा ज़बरदस्त ये 9 क्लोज पास है। तो चारों दिन दोस्तों हमारी ज़बरदस्त ओटीसी पास है। तो दोस्तों मैं ऐसे ही ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आता रहता हूँ, तो चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, और प्लीज़ करके वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और दोस्तों मैं कल्याण का भी ट्रिक अपलोड कर रहा हूँ, कल्याण नंबर 1 इस चैनल पर, तो उसका लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, और एंड वीडियो में भी आपको वो दिख जाएगा। तो चलिए अभी हम दोस्तों वो टोटल की ट्रिक देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर गुरुवार के दिन में 2 क्लोज है और नीचे में 10 ओपन है, दोनों का टोटल 2 बनता है। तो ये ओपन में शुक्रवार के दिन में ओपन में कवर होता है, लेकिन यहाँ पर 2 जीरो की जोड़ी बनी है। तो ये कैसी बनती है, तो ऊपर दोस्तों यहाँ पर 4 शुक्रवार के दिन में ओपन है और नीचे में 3 ओपन है, तो दोनों का टोटल 7 होता है। तो 7 का कट 2 यहाँ पर ये टोटल में कवर होता है, ये 2 ओपन के साथ में यहाँ पर ये जोड़ी टोटल में कवर होता है। ठीक है, ये पहली बार हो गया। अब आते हैं दोस्तों 4 वीक नीचे, तो यहाँ पर 1 है बना क्लोज और नीचे में 9 बना है, तो दोनों का टोटल 10 होता है। तो ये कट में 5 बनकर यहाँ पर ओपन में कवर होता है, लेकिन अभी यहाँ पर दोस्तों बंद है। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल नहीं बनेगा, लेकिन ये 5 ओपन में यहाँ पर लग गया है। ठीक है, अब इससे 4 वीक नीचे आते हैं फिर से, तो यहाँ पर दोस्तों अभी 7 बना है और नीचे में 1 बना है, तो दोनों का टोटल 8 बनता है। तो 8 का कट 3 दोस्तों यहाँ पर ओपन में कवर होता है, और यहाँ पर जोड़ी बनी है 3 8 की, यानी 1 टोटल की। तो ऊपर में भी देखिए दोस्तों, ये 3 ओपन और ये 8 क्लोज, इनका भी टोटल दोस्तों 1 बना है, तो ये जोड़ी में टोटल कवर होता है। ठीक है, ये तीसरी बार हो गया। अब चौथी बार भी दोस्तों देखिए, यहाँ पर 8 बना है और यहाँ पर 10 बना है, तो दोनों का टोटल 8 होता है। तो ये 8 यहाँ पर लगना चाहिए, या कट करे तो 3 भी, लेकिन यहाँ पर जोड़ी क्या बनेगी, तो ऊपर में देखिए यहाँ पर 4 बना है और यहाँ पर 2 बना है, तो दोनों का टोटल 6 बना है। तो यहाँ पर 8 या 3 रखेंगे तो 6 का टोटल यहाँ पर कवर हो जाएगा। तो हमारी फर्स्ट ट्रिक के हिसाब से यहाँ पर हमें ये जोड़ी मिल जाती है। ठीक है, लेकिन मैं अलग से अभी एक ओपन और एक क्लोज ट्रिक आपको बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ सोमवार के दिन में 9 ओपन बना है, नीचे में 3 ओपन और फिर से नीचे में 2 ओपन, तो ये तीनों ओपन का टोटल दोस्तों 4 बनता है। तो ये एक वीक नीचे डायरेक्ट यहाँ ओपन में कवर होता है। फिर दोस्तों मंगलवार के दिन में ये 4, ये 2 और ये 8, ये तीनों ओपन का टोटल दोस्तों कितना 14, यानी 4 का ही होता है। तो ये भी डायरेक्ट यहाँ पर ओपन में कवर होता है। फिर दोस्तों बुधवार के दिन में ये 3 ओपन, ये 10 ओपन और ये 8 ओपन, ये तीनों ओपन का टोटल 1 बनता है, तो ये भी डायरेक्ट यहाँ ओपन में कवर होता है। फिर दोस्तों चौथी बार आते हैं यहाँ गुरुवार के दिन में, तो 1 ओपन, यहाँ पर 3 ओपन और ये 1 ओपन, ये तीनों ओपन का टोटल दोस्तों 5 बनता है। तो अभी ये कट में दोस्तों यहाँ पर ओपन में कवर होता है। तो ये 4 बार हो गया दोस्तों, ये पूरा वीक में से ये 4 दिन हो गया, अभी आखिरी ये वीक बचा है। ठीक है, तो यहाँ पर भी दोस्तों कौन सा अंक बनेगा, तो देखिए अभी यहाँ पर 3 बना है, यहाँ पर 4 बना है और यहाँ पर 2 बना है, तो ये तीनों ओपन का टोटल दोस्तों 9 बनता है। तो 9 का कट 4 दोस्तों यहाँ पर ये सिंगल में लगना चाहिए। 3 बार दोस्तों डायरेक्ट बना, तो 2 बार दोस्तों अभी कट में बनना चाहिए, तो ये 4 दोस्तों यहाँ पर सिंगल रहेगा। अभी मैं ज़बरदस्त एक क्लोज ट्रिक भी बता देता हूँ, वो देखिए किस तरह से है। तो देखिए दोस्तों, ये मंगलवार का 8 ओपन और एक वीक नीचे सोमवार का 4 ओपन, दोनों का टोटल होता है 2। तब मंगलवार के दिन में ये दोनों क्लोज का टोटल भी 2 का कट 7 का बनता है, ये पहली बार हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर बुधवार के दिन में 8 बना है और ये 4 बना है, दोनों का टोटल दोस्तों 2 का ही बनता है। तब बुधवार के दिन में भी ये दोनों क्लोज का टोटल 2 का ही बनता है।
अब तीसरी बार दोस्तों ये गुरुवार का एक ओपन और ये नीचे का एक ओपन, दोनों का भी टोटल 2 का ही बनता है। तब यहाँ पर दोस्तों गुरुवार के दिन में ये दोनों क्लोज का टोटल अभी कट में करता है। फिर चौथी बार भी दोस्तों देखिए ये 2 ओपन और ये 10 ओपन, दोनों का टोटल 2 का बनता है। तो अभी ये भी दोनों क्लोज का टोटल दोस्तों डायरेक्ट बनना चाहिए, क्योंकि देखिए ये जब चारों बार 2-2 का टोटल बनता है, सेम तरीके से 2-2 का ही बना है चारों बार, तब दोस्तों यहाँ पर ये कट में बनता है टोटल क्लोज में, फिर ये डायरेक्ट बनता है, फिर ये कट में बनता है। तो अभी ये डायरेक्ट बनना चाहिए, इसलिए ये सिंगल 10 क्लोज यहाँ पर रहेगा। ठीक है, तो आपको जो भी मैं ओपन क्लोज ट्रिक बताया उसके हिसाब से जोड़ी बना कर दूंगा, लेकिन आपको अगर अलग से कोई जोड़ी लग रही है तो वो आप अपने हिसाब से प्ले कर सकते हैं। और दोस्तों प्लीज़ करके वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, और कल्याण का ट्रिक देखने के लिए मैं आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक दूंगा और आपको एंड वीडियो में भी दिख जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है, हम सोमवार को मिलेंगे ऐसे ही ज़बरदस्त ट्रिक के साथ में, तब तक के लिए बाय।